अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज आए हैं मुंद्रा फार्म पे एक पे। ये देखें जानवर, देखें आप माशाल्लाह। सारी शूटिंग मैंने की है इस फार्म की, अलग अलग वीडियो से अलग अलग जानवर दिखाए हैं आपको सारी वीडियो बारी बारी मिल जाएंगी। और ये लास्ट वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये देख लें आप। इसमें मैं सारे जानवर कवर करने की कोशिश करूँगा, आपको अकेला अकेला जानवर और उसकी हाइट, उसकी सेहत दिखाने की कोशिश करूँगा मैं। ये देखें माशाल्लाह, पहले सबसे पहले ये देखें, ज़रा गर्मी है थोड़ी सी, इस वजह से जानवर ऐसे कर रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह जानवर, देखें आप। ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह, इसका वजूद देखें आप, बड़ी हैवी चीज़ है। ये सारे तालब भाई ने दिए हुए हैं। तालब भाई का नंबर मैं लास्ट पे आपको दूंगा। पहले आप एक बात आपको बताता चलूँ कि आप हम जौन सा है, आप भाइयों की एडवर्टाइजमेंट भी करते हैं। जिस भाई ने पैरट्स वगैरह, कबूतर वगैरह और जौन सा है ये डो कैनल और बकरे बछड़े, इनकी वीडियो बनवानी हो अपने फार्म की, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम आएंगे, आपके फार्म की वीडियो बनाएंगे। हमारा रब्ता नंबर है 0323 71 40 198। और आपने अगर जानवर सेल करने हो, साथ आपका कॉन्टैक्ट नंबर देंगे तो लोग आपसे रब्ता करेंगे। ये देखें माशाल्लाह मुंद्रा। तालब भाई का नंबर मैं लास्ट पे आपको दूंगा, जिन भाइयों ने ये मुंद्रे दिए हुए हैं। ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह, ये मुंद्रा भी देखें माशाल्लाह। हैवीएस्ट मुंद्रे हैं भाईजान, हैवीएस्ट मुंद्रे हैं। ऊपर पंखे चाह रहे हैं, ये देखें। और मार्बल लगा हुआ है इनकी चारे वाली में, कुरली में। ये देखें माशाल्लाह, ये होते हैं मुंद्रे असल। ये देखें, ये चीज़ें हैं भाईजान, असल चीज़ें हैं, ये मुंद्रे हैं माशाल्लाह। हैवी मुंद्रे, हैवी, जिन्हें मुंद्रे कहते हैं। ये देखें, ऐसे मुंद्रे आपने पहले नहीं यूट्यूब पे कभी भी देखे होंगे, जितने जानवर मैं आपको हैवीएस्ट दिखा रहा हूँ। ये देख लें माशाल्लाह, ये भी देखें माशाल्लाह। ये देखें, बहुत गोश्त है इनके अंदर। और ये सब इन्होंने अपने घर की कुर्बानी के लिए रखे हुए हैं। एक रो मैंने आपको दिखा दी है, दूसरी भी दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह। तालब भाई अपना नंबर दस दिया जी। 0312 666 2996। जी जी, ये इन भाइयों ने सारे मुंद्रे ये पाले हैं। 50 जानवर हैं जो ये अकेले हैंडल करते हैं माशाल्लाह। ये देखें आप जानवर, देखें हैवी जानवर है। जिस भाई को भी चाहिए आप तालब भाई से ले सकते हैं। इस तरह के जानवर अगली ईद के लिए, इस ईद के लिए आपको मिल जाएंगे माशाल्लाह। हैवीएस्ट चीज़ें हैं, ये देख सकते हैं आप चीज़ें कैसी हैं। ओके भाईजान, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। ये आगे स्टार्टिंग में हम सारे मैंने आपको मुंद्रे दिखा दिए हैं यहाँ पे।